So in this video we are going to discuss about hybridization and different types of hybridization. So the intermixing up of pure atomic orbitals of an atom, ठीक है, atom ki pure atomic orbitals when they intermix for what? To generate a new set of equivalent orbitals is called hybrid orbitals. तो ये जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स होंगी जो आपस में इंटरमिक्स हो जाएंगी इन्हें हम क्या बोलेंगे? हाइब्रिड ऑर्बिटल. एंड दिस होल प्रोसेस इज नोन एज हाइब्रिडाइजेशन. फॉर एग्जांपल इन केस ऑफ कार्बन, कार्बन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 1s2 2s2 2p2, ठीक है. सो दीज टू आर ऑफ इक्विवेलेंट एनर्जी बिकॉज दोनों का प्रिंसिपल क्वांटम नंबर सेम है. तो अब इंटरमिक्सिंग कैसे हो सकती है? एस का एक इलेक्ट्रॉन पी की ऑर्बिटल में जंप करेगा, देन इट विल बी फॉर्मिंग 2s1 2px1 2py1 एंड 2pz1. तो अब इंटरमिक्स होने के बाद 1 2 3 4 फोर ऑर्बिटल्स जनरेट हुई. दीज फोर ऑर्बिटल्स आर हाइब्रिड ऑर्बिटल्स विच कैन इन्वॉल्व इन बॉन्ड फॉर्मेशन. एंड दिस फॉर्मेशन ऑफ दिस हाइब्रिड ऑर्बिटल इज नोन एज हाइब्रिडाइजेशन. दैट इज इंटरमिक्सिंग अप ऑफ प्योर एटॉमिक ऑर्बिटल. दीज आर द प्योर एटॉमिक ऑर्बिटल्स विच आर ऑफ इक्विवेलेंट एनर्जी. दे इंटरमिक्स टू गिव अ न्यू सेट ऑफ ऑर्बिटल्स कॉल्ड एज हाइब्रिड ऑर्बिटल्स एंड दिस फिनोमिना इज कॉल्ड हाइब्रिडाइजेशन. And since only 1s orbital and 3p orbitals are involved, this type of hybridization is known as sp3 hybridization. Now, depending upon number of s and p orbitals are involving, there are different types of hybridization which we are going to discuss. So now next is, what are the main features of the hybridization? So the number of hybrid orbitals generated is equal to the number of atomic orbital that hybridized. So जितनी atomic orbital आपस में intermix होंगी उतनी ही hybrid orbitals generate होंगी. Hybridized orbital always equivalent in energy and shape. तो जब atomic orbitals आपस में combine करके hybridized orbital बनाती हैं तो उनकी energy nearby same होती है and they always have the same shape. Now the next important point, that hybrid orbitals arrange themselves in space such direction so that there is minimum repulsion. Now for example, if two orbitals are combining, that is s and p orbital are hybridizing. So now in case of sp hybridization, they align themselves in this way, meaning in a linear formation, because then angle between the two will be 180 degree, which is the maximum. So it is just according to VS-EPR theory where we can say atom always align so that there is a minimum repulsion. In this case also, hybrid orbitals arrange themselves in a space in order to get minimum repulsion. Only valence shell orbitals of an atom take part in the hybridization. That is, the outermost orbital or the valence shell orbitals only take part in hybridization. And it is not necessary that only the half-filled orbitals are involved in the hybridization. Even the filled valence electron orbitals also involve in hybridization. Now next is types of hybridization. So when s and p orbital intermix together, they form hybridization sp. When 2p orbital, sp2. When 3p orbital, sp3. When sp and d orbital overlap, then it will be sp3d. And if 2d orbital overlaps, then sp3d2. Now the next is types of hybridization. When s and p orbital overlap, they form sp hybridization. When 2p orbital overlap, they form sp2. When 3p orbital, then sp3. When d orbital also overlap with these,
then it is sp3d, and if 2d orbital overlap, then it is sp3d2. So we will going to discuss example of each type of hybridization. It is all depending upon types of orbital overlapping. Snp, sp, 2p, then sp2. If both the three, all 3p orbital overlap, sp3. 1d, then it is sp3d, and 2d, then it is sp3d2. So in sp hybridization, one s orbital intermix with one p orbital to form two sp hybrid orbital. ये हमने इनिशियल डिस्कस किया था कि जितनी एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में कंबाइन करेंगे, इंटरमिक्स होंगी, उतनी ही हाइब्रिड ऑर्बिटल फॉर्म होगी. तो अगर 1s एंड 1p इज इन्वॉल्विंग, देन 2sp हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आर फॉर्मिंग. सो इफ वी डिस्कस व्हाट इज द s करेक्टर और p करेक्टर इन दिस हाइब्रिडाइजेशन, सो इफ sp इज 100%, देन s करेक्टर हियर इज 50%, s करेक्टर इज प्रेजेंट, एंड 50% p character is present, that is contribution from the s orbital and contribution from the p orbital. Now one of the important point, as we know there are different x, y and z axis, so we take internuclear axis as a z axis. So jo internuclear axis hai wo hum z axis maan ke chalte hain, jo ki s orbital ki hoti hai. Similarly sp ke sath head on overlap kab करेगा, when p is along the internuclear axis, that is along z axis, meaning it overlap out of 3 p orbitals, it overlap with the z pz. So in case of sp hybridization, s orbital and p orbital is the pz orbital. ये पॉइंट अभी आपको जो हम नेक्स्ट एग्जांपल डिस्कस करेंगे उसमें क्लियर हो जाएगा कि मैंने क्यों कहा कि एस पी जेड से कंबाइन करता है. सो एग्जांपल हियर इज बी ई सी एल टू विच इज एस पी हाइब्रिडाइजेशन. सो वी विल डिस्कस हाउ इट फॉर्म एंड एस पी हाइब्रिडाइजेशन. सो बेरिलियम एटॉमिक नंबर 4, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन इज 1s2, 2s2, 2p ऑर्बिटल इसकी एम्प्टी होंगी, इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है. तो ये ग्राउंड स्टेट होगी. तो जब भी आपको हाइब्रिडाइजेशन लिखनी है, सबसे पहले आपको ग्राउंड स्टेट की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी होगी. नाउ दीज टू ऑर्बिटल इन्वॉल्व इन हाइब्रिडाइजेशन, सो वन इलेक्ट्रॉन जंप फ्रॉम एस ऑर्बिटल टू पी ऑर्बिटल. सो नाउ इन द एक्साइटेड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी 1s2, 2s1, 2pz, 2px, 2py. ठीक है, इसी को अगर बॉक्स फॉर्म में मैं अगर लिखूं तो s में दो इलेक्ट्रॉन है, 2s2, वेयर एस पी ऑर्बिटल इज कंप्लीटली एम्प्टी. सो व्हेन वी एक्साइट द इलेक्ट्रॉन इट विल जस्ट लाइक दिस, ये एक रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा बॉक्स फॉर्म में. तो इलेक्ट्रॉन इस तरह से जंप कर गया. नाउ सिमिलर फॉर्मेशन कैन फॉर्म BeH2, चाहे हम BeCl2 का एग्जाम्पल कर रहे हैं डिस्कस या BeH2, सेम रिप्रेजेंटेशन होगी कि पहले आपको ग्राउंड स्टेट लिखनी है, फिर एक्साइटेड स्टेट. नाउ इन केस ऑफ Cl, नाउ द Cl हैविंग एटॉमिक नंबर 17, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन विल बी 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. सो इन दिस केस वन partially filled p orbital is there in case of 3p5. 1, 2, 3, 4, 5. Another Cl, because in this case 2Cl is there. So again 1s2, 2s2, 2p6, 3p5, meaning one p orbital with partially filled electron is there. So now this partially filled will overlap this partial filled s orbital to form the bond, और ये वाली orbital इसके साथ combine कर सकती है. So ये sp and sp
हाइब्रिडाइज विद वन ऑफ द पी एंड पी. अब यहाँ पे मैंने ये जेड क्यों लिया था, जेड इसलिए लिया क्योंकि हम जेड को इंटरन्यूक्लियर एक्सेस मानते हैं और यहाँ पे भी पी जेड ही एम्प्टी है, तो पी जेड विल ईजिली कंबाइन विद पी जेड. सो नाउ बी ई सी एल टू विल फॉर्म, हाइब्रिडाइजेशन होगी और ये लीनियर शेप लेगा. वाई टेक अ लीनियर शेप, बिकॉज टू एटम के साथ जो सबसे कम रिपल्शन होता है वो लीनियर अरेंजमेंट में होता है. सो वी कैन से ईच एस पी ऑर्बिटल, ईच एस पी ऑर्बिटल कंबाइन एक्चुअली विद द पी ऑर्बिटल ऑफ क्लोरीन. एस पी ऑर्बिटल, ये हाइब्रिडाइज हुई एस पी ऑर्बिटल थी, वो कंबाइन होगी किसके साथ, पी ऑर्बिटल ऑफ क्लोरीन टू फॉर्म वन सिंगल बी सी एल सिग्मा बॉन्ड. ये एक बी ई सी एल का सिग्मा बॉन्ड है, दिस इज ऑल्सो बी ई सी एल का, तो टोटली दो बी ई सी एल सिग्मा बॉन्ड फॉर्म होंगे. सो टू बी ई सी एल सिग्मा बॉन्ड फॉर्म्ड इन दिस केस. नाउ इफ वी आर टेकिंग द एग्जाम्पल ऑफ हाइड्रोजन इन केस ऑफ बी ई एच टू, सो हाइड्रोजन हैविंग कन्फिग्रेशन 1s1, सो इट इज जस्ट सिंपलेस्ट वन. सो टू एटम्स आर यूज, सो अगेन आई एम यूजिंग द सेकेंड एटम एज दिस. सो नाउ दिस एस पी हाइब्रिडाइज विद एस ऑर्बिटल ऑफ हाइड्रोजन एटम, दिस एस पी हाइब्रिडाइज विद एस ऑर्बिटल ऑफ हाइड्रोजन. सो नाउ बी ई कंबाइनिंग विद एच टू फॉर्म टू सिग्मा बॉन्ड. अगेन इट इज लीनियर इन शेप, सो हाइब्रिडाइजेशन इज एस पी हाइब्रिडाइजेशन बिकॉज ओनली एस एंड पी ऑर्बिटल आर इन्वॉल्व इन बॉन्डिंग. अगर डायग्राम फॉर्म में बोलें कि हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो एस पी हाइब्रिडाइजेशन के केस में एक बिगर ऑर्बिटल होती है और एक स्मॉलर एस पी, तो ये एक फॉर्म हुआ. अगेन वन मोर एस पी, वन बिगर वन स्मॉलर, तो एस पी एंड दिस वन इज ऑल्सो एस पी. इट इज कंबाइनिंग विद वन एस ऑर्बिटल ऑफ एच, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया वन एस ऑर्बिटल ऑफ एच. और अगर हम यही बात कहें कि वॉट हैपन इन केस, दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ बी ई एच टू, वेयर एच इज एस ऑर्बिटल, एच इज एस ऑर्बिटल और ये एस पी का हाइब्रिड ऑर्बिटल थी. वेयर एज इन केस ऑफ बी ई सी एल टू, दिस वन इज अगेन एस पी ऑर्बिटल. यहाँ पे एक बिगर लोप होता है और एक स्मॉलर लोप, बिगर लोप एंड स्मॉलर लोप. नाउ क्लोरीन के केस में हमने पी जेड ऑर्बिटल लिया था, तो पी जेड ऑर्बिटल कैसे कंबाइन करेगी, लाइक दिस वन पी जेड एंड दिस वन अनदर पी जेड. सो दीज आर द, जो मैं शेडेड पोर्शन बना रही हूँ ये सिग्मा बॉन्ड है. अबव वन इज फॉर द बी ई एच टू, लोअर वन इज फॉर द बी ई सी एल टू और शेप होगी लीनियर एंड द हाइब्रिडाइजेशन इज एस पी हाइब्रिडाइजेशन.